खांसी, तेज बुखार व उल्टी दस्तक से ग्रामीण परेशान। जहां पूरे देश में कोरोना वायरस को लेकर सभी में डर का माहौल बना है, वहीं सोनभद्र अंतर्गत खांसी, तेज बुखार व उल्टी दस्त से ग्रामीण परेशान हैं। दर्जन लोगों की हालत बिगड़ती जा रही है। वहीं दर्जनों लोगों की हालत बिगड़ने पर आनन फानन में एम्बुलेंस लेने पहुंचे। खांसी, तेज बुखार व उल्टी दस्त से ही ग्रामीण परेशान है। 4 एम्बुलेंस ग्रामीणों को लेने पहुंची। वहीं ग्रामीणों में कोरोना वायरस का भय हरकत में आया है। वहीं स्वास्थ्य विभाग इसकी देखरेख कर रही है। म्योरपुर ग्राम पंचायत के मधुबन गांव का मामला बताया जा रहा है, जहां दर्जनों लोगों की हालत बिगड़ती जा रही है, जिससे एम्बुलेंस लोगों को अस्पताल लेने पहुंची। वहाँ सुबह में करीब 1 दर्जन की संख्या में लोगों का तबीयत खराब हो गया। मुझे उल्टी दस्त होने लगा, हल्का बुखार भी था। क्या मामला है सर? ये बुखार वाली बात तो नहीं है, कुछ ये बुखार नहीं है। लोग मधुबन से फ़ोन आया कि लोगों ने बीमारी है और कुछ उल्टी हो रही है, सर्दी खांसी है, या कुछ लोगों ने कहा बुखार भी है। तो ये बिल्कुल अफवाह है कि बुखार किसी को नहीं है। सब लोगों ने एक आयोजन, घर में कुछ सा फंक्शन था, कुछ खाए हैं और सब उन्हीं लोगों को, एक ही परिवार के लोगों को उल्टी टट्टी दस्त हुआ है। वो फूड पॉइजनिंग है। वो 4 लोगों की को ज़्यादा था तो उनको भर्ती कर लिए, बाकी लोग ठीक है। बाकी लोगों में लक्षण सर क्या है? जैसे कि कोरोना भी इस समय महामारी फैला हुआ है। नहीं, वो भ्रम की स्थिति ना पैदा हो ना पैदा करें, ठीक है। तो कोरोना कोई लक्षण नहीं है। ये सिंपल सा फूड पॉइजनिंग है, जो एक ही घर में जो खाना बना है उनके खाए हुए लोगों को हुआ है। फंक्शन था, उन लोगों के यहाँ कुछ होगा, तो बाकी सब ठीक है। उल्टी टट्टी दस्त है, सिंपल है, फूड पॉइजनिंग ठीक हो जाएगा। सोनभद्र से शक्तिपाल की एक रिपोर्ट।